Very good morning to everyone. Today we will, in this lecture, we will start with the sums of limited liability partnership. So there are two types of sums here. One, LLP final accounts, and another one is conversion from partnership to LLP. So this is the first one where we will be solving the final accounts in limited liability partnership. So let us start our first sum. Prajakta and Manasvi were in partnership business, sharing profit in the ratio of 3/5 and 2/5. On 1st April 2017, they admitted Rishika into partnership, giving her 1/6 of the profit. So Prajakta and Manasvi were in partnership and their ratio was 3:2. 3 + 2 = 5. तो उसको फ्रैक्शन में बताएंगे तो वो 3/5, 2/5 हो जाएगा, बट रेशियो है 3:2. On 1st April 2017, they admitted Rishika into partnership and she will be given 1/6 of the profits, of 1/6 share in the future profits. Rishika brought rupees 2 lakh in cash, and of which rupees 75,000 were considered as payment for goodwill and balance asset capital. मतलब वो जब आई बिजनेस में तो शी बॉट 2 lakh रुपीज इन कैश, जिसमें 75,000 इज गुडविल, इज हर शेयर ऑफ गुडविल. She has bought amount cash in goodwill. मतलब ये goodwill old partners में divide होगा क्योंकि उन्होंने रेप्यूटेशन क्रिएट किया, जिसका बेनिफिट रिशिता आल्सो विल गेट. सो 2 lakh में 75,000 माइनस किया तो 1,75,000 विल बी कंसिडर्ड फॉर द अमाउंट फॉर एज हर कैपिटल. सो 75,000 विल बी डिवाइडेड अमंग द ओल्ड पार्टनर्स, दैट वी विल डू लेटर ऑन. सो next one, you have done this kind of you have done final accounts with the admission with the effect of admission, but here the presentation format will be different. But mummy, last time jab humne kiya tha to it was companies it was partnership final account. Here we have to give the present in the form of LLP, limited liability partnership, the format we have discussed in the last lecture. So now let us read the trial balance. The following trial balance was extracted from the books as on 31st March 2018. So यहाँ पे purchases है, P&L account मतलब income and expenditure account, because here we will be preparing income and expenditure account instead of profit and loss account. Discount allowed is there, selling expense. So then we have debtors. Debtors will come in the balance sheet. Stock, this is opening stock. Stock as 1/4/2017, ये opening stock है. हम क्या करते हैं, opening stock में हम increase और decrease in stock बनाते हैं, changes in stock, जिसमें हम closing stock से opening stock minus करते हैं. Then we have carriage inward. Carriage inward normally purchases से minus होता है. Then we have miscellaneous expense. This should come in other expense. Then we have motor vehicle. ये asset है, fixed asset है. Then we have land and building. ये भी fixed asset है. Cash at bank, cash and cash equivalent. Then we have telephone expense. Telephone expense will come in office expense, जिसको हम administrative expense भी बोल सकते हैं. Then we have rent and insurance. Rent and insurance, let us see which category it will come. हमारे पास अलग से insurance expense करके है ना, we have the head call insurance expense. Then what is there, let us see here. Then we have bad debts,
सेलिंग से रिलेटेड होता है, सेलिंग करते हैं तो बैड डेट्स होने का चांसेस है. देन इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट इज असेट ड्रॉइंग है, ये हम कॉन्ट्रीब्यूशन में से लेस करेंगे. सी यहाँ पे हम कैपिटल को कॉन्ट्रीब्यूशन बोलते हैं. देन वी हैव इन द क्रेडिट साइड सेल्स, टर्नओवर बोलते हैं सेल्स को. देन वी हैव डिस्काउंट रिसीव्ड विच इज अ इनकम, सेल्स के अलावा जो इनकम है उसको अदर इनकम बोलेंगे. देन वी हैव RDD, this is in the credit side, तो हम bad debt से इसको less करते हैं. Old RDD है, इसको less करते हैं ना, compare करके. Then we have creditors, trade payable, then capital balance is given of Prajakta, Manasvi and the cash paid by Rishita 2 lakh, which is including goodwill of 75,000. Then bank overdraft is a short-term borrowing. Companies में भी हम bad debts को, sorry, bad debts, bank overdraft को company's final account में भी हम short-term borrowings पे दिखाते हैं. Then we have additional information. Additional information में closing stock is there. New bad debts is there, depreciation on building and motor vehicle is there. Then we have RDD, bad debts bhi hai, RDD bhi hai. RDD will be 10% will be last mein karna hai, pehle bad debts ko effect dena, uske baad additional bad debts, they say reserve for doubtful debts is 10% on debtors. Then we have goods to the value of rupees 2,500 have been lost by theft. तो इसका भी दो इफेक्ट. नॉर्मली क्या करते, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में और पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड में ऐसे इफेक्ट देते हैं. बट यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, जो परचेस किया उसमें से 2,500 का गुड्स तो लॉस्ट हो गया बाई थ्रेफ्ट, और दूसरा इफेक्ट पीएनएल अकाउंट में लॉस बाई थ्रेफ्ट. इसके लिए कोई अलग हेड नहीं है, तो अदर एक्सपेंसेस में ही हम लॉस बाई थ्रेफ्ट बता सकते हैं. यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, बट ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को हम यहाँ पे इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बोलते हैं. एंड वी विल हैव टू प्रिपेयर बैलेंस sheet. Balance sheet is known as statement of assets and liabilities. Statement of assets and liabilities. So here let us start with the sum. तो यहाँ पे हमें notes भी बताना है, notes to account, or you may call it as schedules, schedules or notes to account. तो यहाँ पे what all we have to prepare, we will have to prepare statement of assets and liabilities as on, what is the date, 31st March 2018. And then ek aur cheez hame prepare karna hai, that is statement of income and expenditure for the period from, कब से कब तक, अगर ये year end 2018 है, March है, तो start कब हुआ होगा, 1st April 2017 to 31st March 2018. This is 1 year. So now let us prepare the format. It is so 3 columns we want: particulars, schedule or notes to account, जो भी बोलना है, rupees. And here in the P&L also, that is income and statement, यहाँ पे उसको refer करना है, उसमें भी what we will do, same way.
दिस इज डन। नाउ हम लोग को जो भी स्टार्ट करना है वो तो हमें शेड्यूल से करना है। तो शेड्यूल में पहला शेड्यूल है किसका प्रिपेयर करना है। फर्स्ट शेड्यूल वी हैव टू प्रिपेयर ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन, बिकॉज हम यहाँ पे लाइबिलिटी को कैसे रेफर करते हैं। लाइबिलिटी को हम यहाँ रेफर करेंगे कॉन्ट्रीब्यूशंस, कॉन्ट्रीब्यूशन एंड लाइबिलिटीज। कॉन्ट्रीब्यूशन एंड लाइबिलिटीज में क्या आता है? इसमें दो चीज आता है, एक तो पार्टनर्स फंड एंड दूसरा होता है लाइबिलिटीज। टू थिंग्स, पार्टनर्स फंड एंड लाइबिलिटीज एंड दिस अदर साइड, नहीं यहाँ पे ये टोटल आ जाएगा और इधर आ जाता है रोमन टू असेट्स। असेट्स में ही सब चीज बताना है हमें, देयर इज नो हेड, मतलब सब एक के नीचे एक। इधर तो दो है, कॉन्ट्रीब्यूशन एंड लाइबिलिटीज। इसमें कॉन्ट्रीब्यूशन मतलब पार्टनर्स फंड, या तो पार्टनर्स फंड को जैसे इन द कंपनीज बैलेंस शीट हम बोलते हैं इक्विटी, इक्विटी मतलब वो होता है शेयर होल्डर्स फंड। फॉर एलएलबी में, एलएलपी में, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप में हम, हमारे पास शेयर होल्डर्स नहीं है, हमारे पास पार्टनर्स है। तो पार्टनर्स के पैसे को हम पार्टनर्स फंड, पार्टनर्स कॉन्ट्रीब्यूशन फंड या पार्टनर्स फंड बोल सकते हैं। और पार्टनर्स फंड के लिए हम क्या करेंगे, हम एक स्पेशल अकाउंट यहाँ पे प्रिपेयर कर सकते हैं। कॉन्ट्रीब्यूशन ये सब तो हमें बताना है, तो इसके अलावा व्हाट आई विल डू, इसके नीचे आई विल प्रिपेयर वन अकाउंट दैट इज पार्टनर्स, पार्टनर्स कॉन्ट्रीब्यूशन, बिकॉज हियर एडमिशन का इफेक्ट भी हमें देना है, इसलिए मैं ये कॉन्ट्रीब्यूशन का, पार्टनर्स के फंड का, कॉन्ट्रीब्यूशन फंड का अकाउंट प्रिपेयर करूंगी। लेट अस नेम देम पर्टिकुलर्स, रुपीस, पर्टिकुलर्स, रुपीस। सो इसमें लेट अस सी पार्टनर्स का कैपिटल बैलेंस दिया है क्या। ये लाइबिलिटी है, कैपिटल तो क्रेडिट साइड में आएगा, 162,587,500। सो वी विल राइट हियर, वन मिनट, यहाँ पे भी हमें काम करना पड़ेगा। यहाँ पे कितने पार्टनर्स है, देर आर थ्री पार्टनर्स ना। सो व्हाट आई विल डू, आई विल insert one more, I want a same way, यहाँ पे भी मुझे चाहिए तीन partners के लिए। Here one more I want, तो यहाँ पे नाम क्या है partners का, partners का नाम है प्राजक्त, व्हाट इज द नेम, प्राजक्ता मनस्वी एंड पी एम एंड आर ऋषिका। नेम ऑफ द पार्टनर्स प्राजक्ता मनस्वी एंड ऋषिता, ऋषिका। सो दीज आर द थ्री पार्टनर्स। सो वन मिनट, सो व्हाट वी विल डू, you will see the balances of the partners, 162,500 and 87,500. So I will write here by balance brought down, how much it is, 162,500 and 87,500. New partner ka balance kitna hai, न्यू पार्टनर अपने साथ, हमने क्वेश्चन डिस्कस किया, न्यू पार्टनर 2,00,000 रुपीस लेके आया है एज द बैलेंस, बट ये 2,00,000 में 75,000 इज गुडविल,
बाकी का जो है इट विल बी रिमेनिंग विल बी द कैपिटल. तो 2 लाख में से 75,000 गया तो हाउ मच विल बी लेफ्ट आउट एज द कैपिटल. सो 2 लाख में से 75,000 गया तो ऋषिका का कैपिटल विल बी 1,25,000. 2 लाख माइनस 75,000. नाउ देयर इज सम ड्रॉइंग्स ऑल्सो. When we discussed, there is some drawings also of the partners. So drawings kitna hai dekh lete. 12,500, 10,000 and 5,000. 12,500, 10,000 and 5,000. So hum log yahan pe likh sete hai. Tino ka drawing kitna hai. It is 12,500. It is 10,000. And it is 5,000. So we have put the drawings also. इसके बाद क्या करना है, इसी देखो यहाँ पे क्या हुआ है, देयर इज अ एडमिशन. एडमिशन हुआ है तो गुडविल जो है उसका एंट्री क्या है, गुडविल जब कैश में आता है तो उसका एंट्री ऐसे होता है. सीधा आई विल शो यू द एंट्री. Then we will go to the notes or the schedule. Schedule को हम notes to account भी बोल सकते हैं. Notes to account जैसे we want to refer here. And यहाँ पे जब ऋषि का bought cash in the business, so cash account debit. Business में पैसा लेके आया एक capital, एक partner ने. So cash bank account debit, she got how much money? She got 2 lakhs. And this is for 2 things. It is for her capital, Rishika's capital account. And she has bought 75,000 for the share of goodwill. So cash में 2 चीज है. यहाँ पे बोला गया है कि गुडविल कितना है, गुडविल इज 75,000. तो 2 लाख में इफ 75,000 इज गुडविल, हाउ मच विल बी द अमाउंट फॉर कैपिटल, माइनस करेंगे तो पता चलेगा 2 लाख में 75,000 इज गुडविल, सो 1,25,000 इज फॉर कैपिटल. नाउ हमें क्या करना है, ये गुडविल को हमें डिवाइड करना है. सो गुडविल को क्या किस में डिवाइड करना है, ओल्ड पार्टनर्स में. तो गुडविल जो क्रेडिट में था अभी उसको हम डेबिट में लिखेंगे बिकॉज इट हैज टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग द पार्टनर्स. सो 2 पार्टनर है, एक तो देयर इज प्राजक्ता एंड देयर इज मनस्वी. सो विल राइट इन कैपिटल शॉर्ट फॉर्म पीस कैपिटल अकाउंट. दिस इज प्राजक्ता एंड देन वी वॉन्ट एम्स कैपिटल अकाउंट, दैट इज मनस्वी. देयर आर 2 पार्टनर्स, मनस्वी, प्राजक्ता एंड मनस्वी. और इनको कैसे डिवाइड होगा ये 75,000, इनका रेशियो 3:2 है. सो 3/5 कैसे आया, 3+2 एंड 2/5. ये रेशियो में 75,000 को डिवाइड करो, 75,000 को 3/5 एंड 2/5 में डिवाइड करो. हाउ मच यू आर गेटिंग, आर यू गेटिंग 45,000 एंड 30,000. 45,000 एंड 30,000. तो हम ये इफेक्ट अभी गुडविल का कहाँ पे है, पार्ट हम गुडविल अकाउंट तो नहीं प्रिपेयर कर रहे, पर हम ये पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट प्रिपेयर करने वाले. तो बाई नेम ऑफ द ऑपोजिट अकाउंट कितना अमाउंट है, 45,000 इज ऑफ प्राजक्ता एंड 30,000 इज ऑफ मनसी. मतलब गुडविल जो ऋषिका लेके आई 75,000, ये गुडविल के पैसे को हमने ओल्ड पार्टनर्स में डिवाइड किया बिकॉज ये उसको
अब बिकॉज शी हैज बिकम द पार्टनर इन द बिजनेस शी विल एंजॉय द रेप्यूटेशन विच हैज बीन क्रिएटेड बाई द ओल्ड पार्टनर्स. तो उनके लिए एडिशनल शी हैज गॉट कैश में शी हैज गॉट फॉर कैपिटल. तो इन दोनों को जो वो गुडविल का पैसा लेके आई है वो ओल्ड पार्टनर्स में डिवाइड किया. तो इसके बाद अभी हम क्या करेंगे, इसमें प्रॉफिट जो है वो ऐड करेंगे तो हमें कंट्रीब्यूशन मिल जाएगा, हमें क्लोजिंग बैलेंस ऑफ पार्टनर्स मिल जाएगा. लेकिन उसके लिए हमें एक और चीज फाइंड आउट करना है, दैट इज द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो. न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो वी विल हैव टू फाइंड आउट. सो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कैसे फाइंड आउट करेंगे, उसके लिए क्या दिया, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है शेयर ऑफ, हमें निकाल न्यू पार्टनर शेयर दिया है ना, बैलेंस ऑफ वन निकालना है. बैलेंस ऑफ वन वो कैसे निकालते हैं हम, उसके लिए हमें निकालना पड़ेगा न्यू पार्टनर्स शेयर इन वन माइनस, द फॉर्मूला विल बी वन माइनस न्यू पार्टनर्स शेयर इन फ्यूचर प्रॉफिट्स. इसका मतलब हम ये मानते हैं कि अगर पूरा प्रॉफिट वन है, हंड्रेड है, तो उसमें से नया पार्टनर को कितना शेयर मिलने वाला इन द फ्यूचर प्रॉफिट्स. अभी जो प्रॉफिट था वो प्राजक्ता और मनस्वी आपस में डिवाइड करते थे, नाउ ऋषिका विल गेट 1/6 शेयर इन द प्रॉफिट. प्रॉफिट में 1/6 शेयर मिलने वाला है, तो हम क्या करेंगे, वन माइनस 1/6 करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, वन में अगर 6 हिस्सा है प्रॉफिट का, उसमें से एक हिस्सा अगर न्यू पार्टनर को मिलने वाला है तो बैलेंस हिस्सा कितना रहेगा, टेल मी. देयर आर 6 शेयर्स जिसमें से वन शेयर विल बी टेकन बाय द न्यू पार्टनर, तो बैलेंस हाउ मेनी शेयर्स विल बी लेफ्ट. 6 में से अगर एक हिस्सा नया पार्टनर लेने वाला है तो बचा हुआ हिस्सा कितना है, 5 शेयर. तो 1/6 - 1 हमें मिलता है 5. 1 डिनोमिनेटर में क्या है, 6. 1/6 ऊपर क्या है, माइनस करने के लिए 1, तो हमें मिलता है 5/6. ये एकदम सिंपली भी समझ सकते हैं. देयर आर 6 शेयर ऑफ प्रॉफिट जिसमें से 1 शेयर इज टेकन बाय 1 पार्ट न्यू पार्टनर. तो ओल्ड पार्टनर के पास अभी 5 शेयर बचा है, तो अभी हम क्या करेंगे, बाकी पार्टनर का शेयर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पी का शेयर निकालने के लिए, पीस कैपिटल निकालने के लिए व्हाट वी विल डू, हमें रेशो, हमें फॉर्मूला रहेगा बैलेंस ऑफ वन जो हमें मिला है, बैलेंस ऑफ वन इनटू ओल्ड प्रॉफिट, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो ऑफ पार्टनर. तो बैलेंस ऑफ वन हमें पता है कितना है, बैलेंस ऑफ वन इज 5/6 इनटू ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो क्या है, प्राजक्ता का, प्राजक्ता का ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो है 3/5, मनस्वी का है 2/5 और प्राजक्ता का है 3/5. सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे 3/5 से, तो क्या आंसर मिलेगा, मल्टीप्लीकेशन करते वक्त हमें आंसर मिलेगा 5/3. देखो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, तो 5/6 में 5 इज द न्यूमरेटर, 6 इज द डिनोमिनेटर, 3/5 में 3 इज द न्यूमरेटर, 5 इज द डिनोमिनेटर. तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करो, मतलब 5/3 डिवाइड बाय 6/5, 6/5, तो क्या आंसर मिलेगा हमें,
तो न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई किया, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से, तो हमें मिलेगा 15 डिवाइड बाई 30. सेम वे हमें क्या करना है, मनस्वी के कैपिटल को भी सेम वे मल्टी वही फॉर्मूला लगा के करना है. सो पहले तो देखते हैं, बैलेंस ऑफ वन इज 5/6 एंड ओल्ड रेशियो है 3/5, तो मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा, 5 × 3, इसका कितना है 2/5 है, 3:2 इज द रेशियो, तो 5 × 2/6 × 5, तो क्या आंसर आएगा हमें, व्हाट विल बी आवर आंसर, मल्टीप्लाई करने पे हमें आंसर मिलेगा, आंसर विल बी 10, 5 × 2 = 10, 6 × 5 = 30. अभी हमें तीनों का शेयर मिल गया एंड सी का अपना न्यू पार्टनर दैट इज ऋषिका का शेयर, ऋषिकास कैपिटल इज ऑलरेडी गिवन, इट इज हाउ मच 1/6 दैट इज गिवन. अभी तीनों का शेयर हम लिखेंगे, हाउ मच इट इज, तीनों का क्या मिला 15/30, फिर सेकेंड वन का मिला है 10/30 और लास्ट वाले का मिला है 1/6. नाउ टेल मी डिनोमिनेटर में बिगेस्ट नंबर कौन सा है, डिनोमिनेटर में बिगेस्ट नंबर कौन सा है, 30, 30 and 6, विच इज द बिगेस्ट नंबर, 30 इज द बिगेस्ट नंबर. हम तीनों को 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, हम तीनों को क्या करेंगे, 30 से मल्टीप्लाई करेंगे. सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 30 और यहाँ पे भी क्या करेंगे, 30 से मल्टीप्लाई करना है. सो 30 × 1/6, तो यहाँ पे 31 कितना बचा, सिर्फ 15 बचा. फिर यहाँ पे भी 30 कैंसल हो जाएगा, 10 बचेगा. यहाँ पे 6 × 1 = 6 एंड 6 × 5 = 30, तो 5 आ जाएगा. तो हमारा रेशियो हमें आ गया 5 × 3 = 5, 2 = 10 एंड 5 × 1 = 5. तो हमारा रेशियो है 3:2:1. ये हमने SYBCOM में जब फाइनल अकाउंट्स में न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालते थे तो वी यूज टू फाइंड आउट इन द सेम वे. सो वही हमने किया है. अभी हम क्या करेंगे, कॉन्ट्रीब्यूशन का अमाउंट बाद में लिखेंगे. कॉन्ट्रीब्यूशन के बाद हमारा नेक्स्ट है लाइबिलिटी. सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या चाहिए, पार्टनर्स फंड. पार्टनर्स फंड तो हमें पार्टनर्स कॉन्ट्रीब्यूशन फंड अकाउंट से मिल जाएगा. अब इसके बाद जरा ट्रायल बैलेंस के क्रेडिट लाइबिलिटी साइड में देखो हमारे पास क्या है, जो कि लाइबिलिटी है. हमारे पास क्रेडिटर्स है, हमारे पास कैपिटल के अलावा हमारे पास दो ही लाइबिलिटी है, वन इज क्रेडिटर, अनदर वन इज बैंक ओवरड्राफ्ट. इन द क्रेडिट साइड विच इज फॉर द लाइबिलिटी एंड इनकम, वी कैन सी दैट वी हैव टू लाइबिलिटीज, वन इज क्रेडिटर एंड द अदर वन इज बैंक ओवरड्राफ्ट. उसके अलावा हमारे पास कोई रिजर्व भी नहीं है और हमारे पास कोई लाइबिलिटी भी, सिर्फ लाइबिलिटी में दो है, बाकी सेल्स एंड एवरीथिंग इज इनकम. सो ये कॉन्ट्रीब्यूशन बाद में लिखेंगे. अब लाइबिलिटी में हमारे पास कौन सा लाइबिलिटी है, हमारे पास शॉर्ट टर्म बैंक ओवरड्राफ्ट है, जिसको हम बोलते हैं शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स है. शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में हमारे पास बैंक ओवरड्राफ्ट है. व्हाट इज द अमाउंट ऑफ बैंक ओवरड्राफ्ट गिवन, इट इज गिवन 17,300. देन हमारे पास क्या है, देन हमारे पास क्रेडिटर्स है. क्रेडिटर्स को हम क्या बोलते हैं, क्रेडिटर्स को हम ट्रेड पेबल बोलते हैं. सो हमारे पास ट्रेड payable है. What is the amount of trade payable? Let us see in the question again. Creditors हमारे पास है 81,
350, bank overdraft 17,300. So यहाँ पे we will write what is trade payable. Trade payable is 81,350. तो अभी हम ये दोनों अमाउंट लिख सकते हैं. इन द लाइबिलिटी साइड हमारे पास दो चीज है. वन इज शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स. अनदर वन व्हाट वी हैव इज ट्रेड पेबल्स. व्हाट इज द अमाउंट? अमाउंट है 17,300 and 81,350. तो नोट क्या है? इट इज सेकेंड वन, सेकेंड नोट एंड थर्ड नोट. फिर इसके बाद हम डायरेक्टली असेट में चले जाएंगे. लाइबिलिटी में हमारे पास इतना ही है. अब हम असेट में जाते हैं तो सबसे पहले हमें मिलता है फिक्स असेट. सबसे पहले वी विल राइट फिक्स असेट. एंड फिक्स असेट में हमारे पास क्या है? फिक्स असेट में देखो हमारे पास कौन सा फिक्स असेट है. हमारे पास मोटर व्हीकल है और हमारे पास लैंड एंड बिल्डिंग है. ओनली टू फिक्स असेट आर देयर, 1,25,000 एंड 2,00,000. देखेंगे इसमें कोई लाइबिलिटी है क्या. सो वी विल राइट हियर वी हैव टू फिक्स असेट, मोटर व्हीकल motor vehicle is there. One minute. Motor vehicle is there. Then what else we have? Then we have land and building. What is the amount? Amount is 2,00,000. Amount is 2,00,000. Motor vehicle का amount है 2,00,000. इसका amount है 1,25,000. And land and building is how much? 2,00,000. तो इसमें अगर कुछ depreciation रहेगा तो वो हमें less करना पड़ेगा. Less depreciation. और इसमें भी लेस करेंगे डेप्रिसिएशन. सो लेट अस सी हाउ मच डेप्रिसिएशन इज देयर. इन द एडजस्टमेंट दे विल गिव डेप्रिसिएशन. लैंड एंड बिल्डिंग में इट इज 5% एंड मोटर व्हीकल में इट इज 20%. सो 5% 20% निकालते हैं. 5% एंड 20%. 5% on land and building and motor vehicle में it is 20%. So at 20% find out करो कितना आएगा. 20% depreciation is coming to how much? 25,000. 20% is coming to 25,000. And यहाँ पे land and building में it is 5%. So 5% of 2,00,000 is 10,000. सो माइनस करने के बाद हमें कितना अमाउंट आता है? इधर इट इज 1,90,000 एंड हियर इट इज हाउ मच? हियर इट इज हाउ मच? 1,25,000 माइनस हो गया. तो यहाँ पे हमें टोटल अमाउंट कितना मिलेगा? टोटल अमाउंट हमें मिलेगा 2,90,000. सो यहाँ पे बैलेंस शीट में हमें कैसे दिखाना पड़ेगा? असेट में हम कैसे दिखाते हैं? इधर हम इधर दिखाते हैं ग्रॉस फिक्स असेट. तो ग्रॉस फिक्स असेट में हमें क्या चाहिए? दोनों असेट्स का टोटल चाहिए, विच इज 2,00,000 एंड विदाउट डेप्रिसिएशन. 2,00,000 एंड 1,25,000 विच इज इक्वल टू 3,25,000. एंड इसमें से लेस करना है डेप्रिसिएशन. लेस डेप्रिसिएशन एंड इफ यू रिमेम्बर द फॉर्मूला, हमने फॉर्मेट अमोर्टाइजेशन डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन. सो हाउ मच इज डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन? हम एक बार देखते हैं कितना डेप्रिसिएशन
हमें मिला 25,000 एंड 10,000 विच इज इक्वल टू, नेक्स्ट टाइम हम टेबल में करेंगे विच इज इक्वल टू 35,000. वन मिनट, ये हमें सब कौन से कॉलम में चाहिए था, ये हमें लास्ट किधर चाहिए था, इन द लास्ट कॉलम. सो यहाँ पे लास्ट कॉलम में चाहिए. एंड नेक्स्ट हमें जो चाहिए विथ इज नेट फिक्स्ड असेट, नेट फिक्स्ड असेट विच इज इक्वल टू हाउ मच, माइनस करो दोनों कितना मिलेगा, दैट वी हैव ऑलरेडी सीन 290,000 विच इज द नेट फिक्स असेट. यार देखो 1 लाख प्लस 1,90,000 विच इज इक्वल टू 2,90,000. सो 2,90,000 हियर वी हैव रिटर्न. और इसके अलावा आफ्टर दिस लेट अस सी व्हाट इज गिवन. सो हियर हमारे पास असेट साइड में फिक्स असेट के बाद हम लोग देखते हैं इन्वेस्टमेंट, फिक्स असेट के बाद हम देखते हैं इन्वेस्टमेंट. सो दैट इज इन्वेस्टमेंट 1,50,000. सिर्फ इन्वेस्टमेंट है, नोट नहीं बनाते हैं, डायरेक्टली वी कैन राइट दैट वी हियर हैव इन्वेस्टमेंट. तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग नेट फिक्स असेट के बाद वी हैव हियर इन्वेस्टमेंट 1,50,000. So investment we will write 1,50,000. Then after investment what is there? After investment हमें चाहिए inventories. Stock है क्या, closing stock? Yes it is there, 1,05,625. तो यहाँ पे investment के बाद देखो यहाँ पे current asset, फिक्स्ड असेट, ऐसे मतलब हमें ना यहाँ पे नॉन करंट असेट, करंट असेट ऐसा कोई क्लासिफिकेशन भी नहीं करना है, हमें डायरेक्टली हमें यहाँ पे लिखना है व्हाट ऑल इज द वैल्यू ऑफ द असेट. इट इज इन्वेंट्रीज 1,05,625. इन्वेंट्रीज के बाद हमें देखना है कोई डेटर ट्रेड, दैट इज ट्रेड रिसीवेबल है क्या. ट्रेड रिसीवेबल्स के लिए we will have to go to the working note because debtor पे there is a adjustment. So हम क्या करेंगे, working note में जाएंगे, working note में note number 5 जहाँ पे हम लिखेंगे trade receivables. Trade receivables का amount कितना दिया है, debtors, debtors का amount क्या है, debtors का amount है, let us see the amount of the debtors given. Debtors ka amount is 1,500. So we will write here debtors. Debtors is 1,05,000. Sorry, 1,500, not 5,000. 1,500. इसमें से लेस करना है, एक तो ओल्ड, सॉरी एक तो क्या दिया है हमें यहाँ पे, दिया न्यू बैड डेट्स, न्यू बैड डेट्स दिया है, और लेस करना है हमें न्यू आरडीडी दिया है. सो लेट अस सी हाउ मच इज द न्यू बैड डेट्स गिवन. एडजस्टमेंट में ही दिया रहेगा, तो एडजस्टमेंट में बैड डेट्स इज 3,000 एंड आरडीडी है 10% ऑन डेटर्स. सो क्या करेंगे यहाँ पे, न्यू बैड डेट्स लेस करना है 3,000 और जो अमाउंट बचता है उस पर 10% निकालना है. सो कितना अमाउंट बचेगा 3,000 माइनस करने के बाद, सो 1,00,000 में से 3,000 माइनस किया, इट इज 97,500. उसका 10% कितना हो जाएगा, इट विल बी 9,750. तो ये भी माइनस करने के बाद हमें डेटर्स का अमाउंट मिलेगा विच इज इक्वल टू हाउ मच, 87,750.
इति, सो हमारा डेटर्स कितना है, डेटर्स का अमाउंट मिल गया इट इज 97,750। इसके बाद हमें लास्ट में जो इधर लिखते हैं दैट इज कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। लेट अस सी इन द टेक्स्ट बुक हमारा क्वेश्चन व्हाट कैश एंड कैश इक्विवेलेंट इज, हाउ मच कैश एट बैंक, ओनली वन इज देयर, कैश इन हैंड नहीं है, इट इज 12,600। तो हमारा बैलेंस शीट तो यहाँ पे बन गया 12,600, बट अभी तक हमने कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं लिखा, उसके लिए हमें क्या चाहिए, उसके लिए हमें पीएनएल अकाउंट का बैलेंस चाहिए। उसके लिए हमें क्या चाहिए, पीएनएल अकाउंट दैट इज इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में प्रॉफिट का बैलेंस चाहिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके बाद बैलेंस शीट होने के बाद अभी हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा नोट्स फॉर अवर पीएनएल अकाउंट। तो पीएनएल अकाउंट में सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, इन द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट फॉर्मेट, दैट इज गो टू द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट फॉर्मेट। ये फॉर्मेट में हमें सबसे पहले चाहिए होता है इनकम, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में हमें चाहिए इनकम, और इनकम में आता है ग्रॉस टर्नओवर, सेल्स चाहिए इसमें रिटर्न्स माइनस करके, फिर हमें चाहिए अदर इनकम, फिर हमें चाहिए इंक्रीज और डिक्रीज इन स्टॉक, ये है क्लोजिंग स्टॉक माइनस ओपनिंग स्टॉक। सो लेट अस गो टू द क्वेश्चन क्रेडिट साइड ऑफ द ट्रायल बैलेंस, हमें सेल्स दिया है, कुछ रिटर्न्स है क्या, इज देयर एनी रिटर्न्स, वी कैनॉट सी एनी रिटर्न्स। तो सेल्स इज द टर्नओवर, तो हमारा सेल्स जो है 5,35,800, हम यहाँ पे लिखेंगे ग्रॉस टर्नओवर हमारे लिए है 5,00,000, वैसे तो हमें यहाँ पे माइनस करके चाहिए, बट यहाँ पे ग्रॉस टर्नओवर इज अवर हियर 5,35,800 इज अवर टर्नओवर। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे टर्नओवर दैट इज सेल्स, फिर हमें चाहिए अदर इनकम्स, अदर इनकम्स में कौन सा इनकम है, देखो इधर इज देयर ओनली वन इनकम, कुछ और इनकम है यहाँ पे, ये आरडीडी को तो हम डेटर में अपना बैड डेट्स में माइनस करेंगे, इसको हम अदर इनकम में नहीं बताएंगे। फिर कौन सा अदर इनकम क्वेश्चन में दिया हुआ है, देयर इज डिस्काउंट रिसीव विच इज द अदर इनकम 5,375, तो आई विल राइट हियर अदर इनकम में आई हैव डिस्काउंट 5,375। अभी मुझे इंक्रीज और डिक्रीज इन स्टॉक निकालना है, दैट इज क्लोजिंग स्टॉक, दैट इज क्लोजिंग स्टॉक इंक्रीज और डिक्रीज इन स्टॉक, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, क्लोजिंग स्टॉक लेस ओपनिंग स्टॉक, ऐसा करना है। सो क्लोजिंग स्टॉक हमें पता है, व्हाट इज द क्लोजिंग स्टॉक, इट इज गिवन इन द क्वेश्चन, क्लोजिंग स्टॉक इज 1,05,625, एंड हाउ मच इज ओपनिंग स्टॉक गिवन, ओपनिंग स्टॉक गिवन इज, ओपनिंग स्टॉक गिवन इज, लेट अस चेक हाउ मच इज ओपनिंग स्टॉक गिवन, सो ओपनिंग स्टॉक given is in the question, it is 1,07,050 and closing stock 1,05,625. तो यहाँ पे हम opening stock लिख लेते हैं, how much is the opening stock, opening stock जो हमें less करना है is 1,07,050, ये minus करने पे हमें negative answer मिलने वाला है, हाउ मच इज द नेगेटिव आंसर, इट इज 1,425 बिकॉज अवर माइनस इज मोर। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चेंजेस इन इंक्रीज और डिक्रीज इन इन्वेंट्री में 1,425, इसको सबको ऐड करेंगे तो हमें टोटल मिल जाएगा, तो हमें टोटल इनकम आ जाएगा। अब इसमें से हमें लेस करना है दैट इज एक्सपेंसेस, हमें लेस करना है एक्सपेंसेस। सो एक्सपेंसेस में क्या है,
एक्सपेंसेस में हमें क्वेश्चन में परचेज दिया है, एक्सपेंसेस में रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड कुछ भी है नहीं, हमें डायरेक्टली परचेसेस दिया है। देखो डायरेक्टली व्हाट इज गिवन, परचेसेस इज गिवन। अब परचेस में हमें कैरेज इनवर्ड ऐड करना पड़ेगा, परचेस में परचेस रिलेटेड कुछ भी एक्सपेंस रहता है तो हम ऐड करते हैं। अभी मैं आई एम डायरेक्टली राइटिंग द अमाउंट, आई विल नॉट टर्न अप फॉर द अमाउंट। सो यहाँ पे देखो अब हमें जाना पड़ेगा सेवेंथ, इसमें सेवेंथ वन वी विल राइट परचेसेस। कितना है परचेसेस जो दिया है, इट इज अमाउंट कितना दिया है, इट इज 314,325। इसमें ऐड करना है कैरेज विच इज गिवन इन द क्वेश्चन, कैरेज इज हाउ मच, कैरेज इज 8125। इसके बाद हमें लेस करना पड़ेगा गुड्स लॉस्ट इन थ्रेफ्ट, ये दिया है क्वेश्चन में। देखो गुड्स लॉस्ट इन थ्रेफ्ट, लास्ट पॉइंट में दिया है गुड्स ऑफ द वैल्यू 2500 हैव बीन लॉस्ट बाय थ्रेफ्ट। तो इतना जितना गुड्स हमने परचेस किया उसमें देयर इज गुड्स लॉस बाय थ्रेफ्ट ऑल्सो, तो वो माइनस करेंगे तो कितना अमाउंट मिलेगा हमें, 319,950। सो वी विल राइट हियर जो हमारा एक्सपेंसेस में परचेस है, इधर लिखेंगे परचेस फॉर, क्यों परचेस कर रहे हैं, या तो हम रॉ मटेरियल कंज्यूम करेंगे या हमें परचेस फॉर रीसेल, परचेस मेड फॉर फिर से सेल करने के लिए। तो क्या अमाउंट मिला हमें यहाँ पे, 319,950। सो इसके बाद हम नेक्स्ट क्या लिखना है, हमें नेक्स्ट लिखना है इफ एनी एडमिनिस्ट्रेटिव, या इफ पहले तो सैलरी देखते हैं, कुछ भी हमारे पास एक्सपेंस है सैलरी ऐसा कुछ है, इज देयर एनी एक्सपेंसेस रिलेटेड टू एम्प्लॉई एक्सपेंस करके कुछ है, सैलरीज कुछ है क्या ये क्वेश्चन में, सैलरीज कुछ भी नहीं है। तो नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, सी एज पर द फॉर्मैट, पीएनएल अकाउंट का फॉर्मैट, हम सबसे पहले रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड लिखते हैं एक्सपेंसेस में, फिर परचेसेस मेड फॉर रीसेल, फिर अगर कुछ भी फैक्ट्री एक्सपेंस रहेगा पावर एंड फ्यूल, कंजम्पशन ऑफ स्टोर्स एंड स्पेयर पार्ट्स, पर्सोनल एक्सपेंस में सब सैलरी वेजेस लिखना है, वो कुछ भी नहीं है हमारे पास, क्या है ऑफिस एक्सपेंसेस है जिसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस बोलते हैं, उसमें क्या है प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है, टेलीफोन एक्सपेंसेस है तो वो सब हम लोग को लिखना है। तो लेट अस गो टू द एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, सो वी विल राइट एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस। तो एट वन एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस, सो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में हमारे पास क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस में हमारे पास है रेंट, प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी, देन हमारे पास है टेलीफोन एक्सपेंसेस। क्या दिया है क्वेश्चन में, टेलीफोन एक्सपेंसेस, इसका अमाउंट क्या है, आई एम डायरेक्टली राइटिंग हियर, इसका अमाउंट है 8000 और प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी का अमाउंट है 6725 एंड टेलीफोन एक्सपेंसेस है 8100। ये सबको ऐड किया तो हमें मिलता है 22825। सो हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस हो जाता है आफ्टर, पर वी डोंट हैव एनी अदर एक्सपेंसेस, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस विच इज इक्वल टू 22825 एंड दिस इज विच नोट, दिस इज 7th one,
फिर एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे सेलिंग एक्सपेंसेस। एडमिनिस्ट्रेटिव के बाद क्या आता है? सेलिंग एक्सपेंसेस। एक्चुअली वी राइट पेमेंट टू ऑडिटर्स, पर ये क्वेश्चन में वो कुछ है ही नहीं, तो हम डायरेक्टली मूव ऑन करेंगे सेलिंग एक्सपेंसेस में। तो सेलिंग एक्सपेंस व्हाट वी हैव, सेलिंग एक्सपेंस वी हैव डिस्काउंट अलाउड। देन व्हाट अदर सेलिंग एक्सपेंस वी हैव, सेलिंग एक्सपेंस में हमारे पास बैड डेट्स है, बैड डेट्स इज देयर, बैड डेट्स, एंड हियर देयर इज ओल्ड बैड डेट्स ऑल्सो, एंड न्यू बैड डेट्स भी 3,010% आरडीडी। सो हम लोग सेलिंग एक्सपेंस में जाएंगे। अवर नेक्स्ट नोट दैट इज, सॉरी ये 8th वन था तो ये 9th वन रहेगा, दैट इज एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस के बाद सेलिंग एक्सपेंसेस। सेलिंग एक्सपेंस में हमारे पास डिस्काउंट अलाउड है। हाउ मच इज डिस्काउंट अलाउड अमाउंट? इट इज डिस्काउंट अलाउड इज 4,300। देन वी हैव बैड डेट्स, ये कौन सा वाला है? जो ओल्ड वाला जो क्वेश्चन ट्रायल बैलेंस में दिया है। आई कैन राइट हियर टी बी सो दैट वी अंडरस्टैंड इट इज ट्रायल बैलेंस वाला बैड डेट्स 1,000। फिर इसमें ऐड करेंगे एक और बैड डेट्स है जो एडजस्टमेंट में दिया है, इसको न्यू बोल सकते हैं, जो एडजस्टमेंट में दिया हुआ है। फिर ऐड करेंगे आरडीडी, ये भी न्यू वाला जो एडजस्टमेंट में दिया है 9750 जो हमने कैलकुलेट किया। फिर लेस करेंगे आरडीडी व्हिच इज ओल्ड वन व्हिच इज 3000 एंड इट इज इन द क्रेडिट साइड ऑफ ट्रायल बैलेंस। इट इज इन द ट्रायल बैलेंस क्रेडिट साइड, ट्रायल बैलेंस क्रेडिट साइड। ये सबको आर माइनस करके हमें कितना मिलता है? वी गेट 10750। सो हमारा इसका टोटल कितना होगा सेलिंग एक्सपेंस का? इट विल बी 15,050। सो ये 9th वाला है, सो वी विल राइट हियर, ये 7th नोट था, फिर ये 8th, फिर ये 9th वाला, फिर 9th वाला सेलिंग एक्सपेंस विच इज 15,050। फिर इसके बाद सेलिंग एक्सपेंस होने के बाद हमें क्या है, कौन सा एक्सपेंस है? इंश्योरेंस एक्सपेंस। सी वेदर इंश्योरेंस इज देयर, वेदर देयर इज इंश्योरेंस इन द क्वेश्चन, पर हमने रेंट पे ही उसको लिख दिया है ऑफिस एक्सपेंस में, तो अलग से नहीं है। फिर हमारे पास इंश्योरेंस नहीं है तो हमारे पास डेप्रिसिएशन है, सो हम लोग नेक्स्ट जो बनाएंगे इट विल बी डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन। सो हम लिखेंगे डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस। सो अमोर्टाइजेशन एक्सपेंस, इसके लिए हम 10th नोट में जाएंगे एंड वी विल राइट लैंड एंड बिल्डिंग एंड प्लांट एंड मशीनरी पे, सॉरी मोटर कार और लैंड एंड बिल्डिंग है। सो 10th वन डेप्रिसिएशन क्या है? देर इज लैंड एंड बिल्डिंग, देर इज लैंड एंड बिल्डिंग एंड देर इज मोटर व्हीकल। तो हाउ मच इज द अमाउंट, कितना अमाउंट है डेप्रिसिएशन का? लैंड एंड बिल्डिंग इज 10,000 एंड मोटर व्हीकल डेप्रिसिएशन हमने ऑलरेडी कैलकुलेट किया 20%, 5%, तो ये सबको ऐड करके हमें मिलता है 35,000। सो वी विल राइट हियर 35,000। फिर इसके बाद जो भी एक्सपेंस बचा उसको हम बोलेंगे अदर एक्सपेंसेस। इसके बाद जो भी एक्सपेंस का कोई हेड नहीं आया उसको बोलेंगे अदर एक्सपेंसेस। तो अदर एक्सपेंसेस में हमारे पास कौन सा एक्सपेंस बच गया जो हमने किधर लिखा नहीं है? मिसलेनियस एक्सपेंस है, द
देयर इज ओनली वन मिसलेनियस एक्सपेंस जो हमने किधर भी लिखा नहीं है, और भी कोई एक्सपेंस है? यस, लॉस बाय फायर इज देयर, सो वी विल हैव टू गो टू द वर्किंग नोट एंड वी विल हैव टू राइट 11th वन अदर एक्सपेंसेस. अदर एक्सपेंसेस में हमारे पास क्या है? हमारे पास मिसलेनियस एक्सपेंसेस है एंड देन वी हैव लॉस बाय थ्रेफ्ट जो कि 2500 का लॉस हुआ है. एंड मिसलेनियस एक्सपेंस हमने अभी देखा उसका अमाउंट है, व्हाट इज द अमाउंट? 19,600. सो ये दोनों को ऐड करके टोटल इज कमिंग 22,100. सो आई विल राइट हियर अदर एक्सपेंसेस 11th वन 22,100. सो इसका भी टोटल निकालना है. टोटल, सो वी वांट द टोटल ऑफ बोथ सो दैट वी गेट द प्रॉफिट, टोटल ऑफ इनकम एंड टोटल ऑफ एक्सपेंस. सो टोटल ऑफ इनकम इज 5,39,750 एंड टोटल ऑफ एक्सपेंस इज 414,925. तो ये दोनों होने के बाद जो भी प्रॉफिट होगा वो हम क्या करेंगे? इट विल बी डिवाइडेड अमंग द पार्टनर्स, या तो रिजर्व्स जो भी है, यहाँ पे रिजर्व्स के बारे में कुछ भी नहीं दिया है, तो प्रॉफिट ट्रांसफर्ड टू पार्टनर्स अकाउंट. ये टोटल माइनस करो, ए माइनस बी करो, दैट इज क्या करना है, ये वन का टोटल सपोज इट इज ए एंड बी का टोटल सपोज इट इज बी, तो ए माइनस बी करो, यू विल गेट द प्रॉफिट ए माइनस बी. सो कितना आ रहा है? हाउ मच यू आर गेटिंग द प्रॉफिट? 1,24,825. एंड अभी प्रॉफिट भी हो गया, तो वो प्रॉफिट को हमें यहाँ डिवाइड करना है बाय नेट प्रॉफिट. और कौन से रेशियो में डिवाइड करना है? हमने प्रॉफिट का रेशियो ऑलरेडी फाइंड कर लिया है. वी हैव ऑलरेडी फाउंड आउट द न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो 3:2:1. तो ये वन कौन से रेशियो में डिवाइड करना है? 3:2:1 में हमें क्या करना है? 1,24,825 को डिवाइड करना है 3:2:1 रेशियो में. सो हाउ मच यू विल गेट व्हेन यू डिवाइड? यू गेट 62,413 एंड 1,24,825 इंटू 2/6. सिक्स कैसे आया? 3+2+1, यू गेट दिस अमाउंट. एंड लास्टली क्या करना है? 1,24,825 इंटू 1/6 हमें मिलता है 2,804. तो ये अकाउंट को बंद करेंगे, जो भी बैलेंस आएगा दैट विल बी द कॉन्ट्रीब्यूशन. सो इट इज हाउ मच? 2,69,913. Here it is 1,59,108 and 1,45,804. So इसी को हमें दूसरे साइड में भी लिखना है. So here we will write it, paste it here. So जो भी बैलेंस रहेगा वो क्या रहेगा? इट विल बी टू बैलेंस कैरीड डाउन. दिस इज द बैलेंस जो हम बैलेंस शीट में लिखेंगे कॉन्ट्रीब्यूशन का. तो कितना आएगा माइनस करके? 413 एंड ये माइनस करके 149,108 एंड 5,000 माइनस करेंगे तो 1,48,804. तो हमें तीनों मिल गया. तो अभी क्या करना है? हमारा पहला नोट जो है
विच वॉज अबाउट कॉन्ट्रीब्यूशन, जो कि हमने अभी ब्लैंक रखा है, वहाँ पे तीनों पार्टनर का लिख देते क्या है, दैट इज प्राजक्ता, प्राजक्ता का कैपिटल कितना है 27413, दैट इज मनस्वी, मनस्वी का कैपिटल कितना है 149108, एंड दैट इज ऋषिका, ऋषिका कैपिटल इज 140804. ये तीनों को ऐड करेंगे तो हमें टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन मिलेगा 547325. सो दिस वी विल राइट इन द फर्स्ट नोट हियर, इन द फर्स्ट नोट, दैट इज पार्टनर्स का फंड कितना है, इट इज 547325. अभी क्या करना है, इसका टोटल निकालना है, तो इट इज कमिंग 645975. और यहाँ पे ना इधर से टोटल निकालो, हमें ग्रॉस ब्लॉक और डेप्रिसिएशन का टोटल नहीं चाहिए, हमें सिर्फ इसका टोटल चाहिए, दैट इज नेट ब्लॉक, फिर इन्वेस्टमेंट, इन्वेंट्री, ट्रेड रिसीवेबल एंड ऑल, उसका टोटल चाहिए. तो दैट शुड ऑल्सो कम टू हाउ मच, दैट शुड ऑल्सो कम, दिस इज फोर्थ वन, दिस इज ऑलरेडी दिया हुआ है, फिफ्थ वन, यस. सो यहाँ पे इट इज हाउ मच टोटल, इट शुड कम द सेम टोटल 975. सो इसके साथ वी कैन से दैट अवर बैलेंस शीट हैज टैलीड, अवर बैलेंस शीट हैज टैलीड, एंड दिस सम इज डन. थैंक यू वेरी मच एवरीवन.